आज का हमारा टॉपिक है काली खांसी। काली खांसी में उपयोग होने वाली दवा निम्न प्रकार है। पहली दवा है टेट्रासाइक्लिन 500 mg का कैप्सूल, जो मार्केट में सबसे सस्ता होता है, एंटीबायोटिक के रूप में मिलता है। दूसरा है आइसोमाक्स 20 mg की सुबह शाम, ज़ीरोडॉल SP सुबह शाम, ओमाकाटिल सुबह शाम सिरप, ग्रेडनल सिरप सुबह शाम, टोरॉक्सिल सिरप सुबह शाम, एनमरैक्स सिरप सुबह शाम, एसोकोरिल सिरप सुबह शाम। ये सिरप सबसे अच्छी होती है बलगम वाली खांसी हो या सूखी खांसी और गले की खराश से दिलाए तुरंत राहत। 1 चम्मच में सुबह शाम। ये सिरप जो 7 सिरप है ना, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, कब कौन सा कब सिरप सभी को पता होना चाहिए। पहली है कम खांसी, ज़्यादा दूसरी वाली ज़्यादा जब हो जाती तो दिया जाता है, जब काली खांसी आती है ब्रांड इसे उपयोग किया जाता है।